भाई ये देख के बुरा आपको भी लगेगा यार, हमें भी बुरा लगता है, इसीलिए मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ। लेकिन यार कोई मेरे वीडियो को लाइक देखता ही नहीं यार। अगर थोड़ी भी आपको हिम्मत दया आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर चैनल को सबसे पहले इन्हीं की ज़रूरत करूँगा, ये वादा है मेरा।